तो दोस्तों देखिए बहुत ही बड़ा बॉक्स है। यहाँ पर देख सकते हो, इसको ओपन करेंगे। यहाँ पर देखिए ग्रीन और वाइट कलर का बॉक्स है। इसे ब्रॉनिक ऋतिक रोशन ब्रांड एम्बेसडर है उसका। तो इसका मॉडल नंबर है 5000 प्रो ब्रॉनिक साउंड बार विथ ऊपर। यहाँ पर हाईलाइट फीचर भी आप देख सकते हो। तो इसे हम ओपन करेंगे। ये ओपन कैसे करना है वो पता नहीं, देखेंगे। इसे निकाले कैसे बाहर, तो नीचे से निकालना पड़ेगा। तो ये बाहर निकाल लिया है हमने। तो ये ऊपर है, देख सकते हो आप, ब्लैक कलर में। और ये साउंड बार टेबल ब्लैक कलर में, बहुत ही बड़ा है, देख सकते हो आप। और काफ़ी वेट भी इसका। तो इसे आप टेबल पर रख सकते हो और वॉल पर भी माउंट कर सकते हो। वो स्क्रू भी दिए जाएंगे। तो हम इसे आपको दिखा देते हैं इसका लुक कैसा है। देखिए कितना बड़ा है। यहाँ पर ब्रांडिंग मिल जाएंगी जेब्रॉनिक्स की। और ये आपको ऊपर मिल जाएगा। 60 वाट के ऊपर है और 60 वाट का साउंड बार है। तो मिला के 120 वाट का ये होम थिएटर मतलब बनता है। तो देखिए पीछे आपको USB का ऑक्स केबल, ऑप्टिकल केबल और HDMI केबल के आपको ऑप्शन मिल जाएंगे। और यहाँ पर ये आउटपुट का ऑप्शन है। और इस ऊपर को यहाँ पर ये देखिए ये केबल अटैच करनी है यहाँ पर, और ये अपने बोर्ड में लगेगी। और ये वॉल माउंट भी कर सकते हो आप, यहाँ पर ये लगा स्क्रू लगा के। और ये केबल, ये वॉल माउंट के लिए स्क्रू देखा है, रिमोट। और ये एक रिमोट मिल जाएगा जेब्रॉनिक का। यहाँ पर एक कीज़ है यहाँ पर। और ये सेल, बस इतना ही है और कुछ नहीं है। हेलो। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर फीचर्स मेंशन है। ब्लूटूथ 5.0 का आपको सपोर्ट मिलेगा। HDMI आप टीवी को कनेक्ट कर सकते हैं। USB ऑप्शन है, ऑक्स केबल भी लगा सकते हो। ऑप्टिकल ये ड्राइव आप होम थिएटर को अटैच कर सकते हो। और ये सब ऊपर भी है। और ये क्वाड ड्राइव्स है। और आपको यहाँ पर ये साउंड बार का देख सकते हो, जूक बार 5000 प्रो विथ ऊपर। तो चलिए आपको इसकी साउंड क्वालिटी दिखाते हैं कैसा है, और आप सुनिए। बटन दाबो। स्पीकर बघ जो बाद बॅलन्स आहे। दोस्तों मैंने आपको दिखाई, इसकी साउंड क्वालिटी दिखाई। मैं बॉलीवुड के सॉन्ग्स नहीं लगा सकता क्योंकि कॉपीराइट आ जाता है, इसलिए मैंने नो कॉपीराइट के जो म्यूजिक थे वो आपको प्ले करके दिखाए मोबाइल में। तो आपको साउंड क्वालिटी का पता चल गया होगा। लेकिन मैंने फुल साउंड नहीं किया, काफ़ी साउंड हो रहा था, मतलब 20 पर ही ज़्यादा साउंड हो रहा था। तो अगर आपको परचेस करना है तो आप परचेस कर सकते हो, बहुत ही अच्छा है। साउंड क्वालिटी इसकी मुझे बहुत अच्छी लगी। तो ये मुझे करीब करीब 7000 समथिंग अराउंड गिरा है।
तो आप भी देख सकते हो। और एक इसमें भी एक है डॉल्बी साउंड वाला है, वो 10,000 के ऊपर जाता है, तो डॉल्बी विजन साउंड है उसमें। इसमें नहीं है डॉल्बी वाला, तो लेकिन इसकी साउंड क्वालिटी बहुत अच्छी है। लेकिन मैंने 2-3 देखे थे, बोट के भी देखे थे इन्फिनिटी जेबिल के भी देखे थे, लेकिन मैंने ये परचेस करके देखा कि देखते हैं इसकी साउंड क्वालिटी कैसी है। तो दोस्तों आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। अगर आप इस चैनल पर रहे तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो मिलेंगे इसे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए देखते रहे टेक्निकल डीजे। धन्यवाद।